सो गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, सभी को वेरी वेरी गुड मॉर्निंग। आज मैं यहाँ दुबई में बुर्ज खलीफा के पास हूँ। देखिए, जब बहुत सारे लोगों को मैं बिज़नेस बताया, दोस्तों को बताया, रिलेशन को बताया, लोग मना करे, नको बिज़नेस मत करो, साबुन पेस्ट बदल के क्या हो गया तुम्हारे को, कोई नींबू फिरा के डाले क्या, कहीं कोई साबुन पेस्ट पकड़ के फिर रहे बोल के मना करे लोग, मगर हम सुने नहीं, अपने की बात मान के करते गए। आज देखिए, ज़िंदगी में दुबई ट्रिप्स आ रहे हैं, लाखों में इनकम आ रहे हैं, लग्जरी हाउसेस आ रहे हैं, लग्जरी घर आ रहे हैं। आपको भी यही मौका है, आपको भी लोग ऐसे ही बोलेंगे, कोई बात नहीं, वो फिर आगे आपके सक्सेस के बाद आएंगे, मगर आपको रुकना नहीं है, शुरू करना है। हम आपके साथ है, पूरी विनिंग टीम आपके साथ है, पूरी वेस्टेज आपके साथ है, आप भी कर सकते हैं। थैंक यू, विश यू वेल।